बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है दोस्तों आप ठीक ठाक होंगे, अल्लाह ताला की रहमतें, नेमतें, बरकतें समेटने और बांटने में मसरूफ होंगे। प्यारे दोस्तों, आज बहुत ही अहम टॉपिक की जानिब से आपको आगाह करूंगा। आप अपने घर बैठे आप अपने मोबाइल फ़ोन से अर्निंग कर सकते हैं पाकिस्तान में, वो भी ऑनलाइन तरीके से। स्नैक वीडियो बहुत ही जो है ज़्यादा वायरल हो चुका है। स्नैक वीडियो से आप पैसे कैसे कमा सकते हैं, बहुत ही आसान एंड सिंपल तरीक़ेकार है दोस्तों। आपने क्या करना होगा, सिंपली स्नैक वीडियो की ऐप को जो है डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड आप प्ले स्टोर से भी कर सकते हैं, लेकिन अगर मेरी डिस्क्रिप्शन से लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड करेंगे तो मुझे भी फ़ायदा होगा और आपको भी फ़ायदा होगा। और आप इससे पैसे कैसे कमाएंगे, तो ये मेरा प्रोफाइल है, आप देख सकते हैं। मैंने भी पॉइंट्स कमा चुका हूँ, मैं भी आपको वो भी दिखाता हूँ। तो अभी मैं ओपन कर रहा हूँ, आप देख रहे हैं दोस्तों। तो मेरे 400 पॉइंट्स पड़े हैं और जो है विथड्रॉ के 1.0 पड़े हैं। तो अब ये पैसे कैसे कमाने होते हैं दोस्तों, ये बहुत ही आसान होता है। इसमें आपको इन्वाइट करना होता है दूसरे लोगों को। जैसे इन्वाइट करेंगे तो ये कॉपी जो है, इसमें मैं कॉपी कर रहा हूँ, मैंने अपनी लिंक कॉपी कर दी है। ये कॉपी करने के बाद आपने कर देना है इन्वाइट पे क्लिक के। जैसे ही आप इन्वाइट पे क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आप पैरों के सामने इन्वाइट का ऑप्शन आ चुका होगा और आपको ये कह रहे हैं कि एक फ्रेंड्स को आप ज्वाइन कराएंगे तो 140 रुपये आप अर्न करेंगे। तो ये फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जिस भी चीज़ पे आप कर सकते हैं। तो व्हाट्सएप पे अगर किसी बंदे को जो है इस पे इन्वाइट करेंगे, तो वो अगर आप प्रोफाइल बनाएगा अपना और लिंक जो आपने कोड अपना कॉपी किया है वो उसको सेंड कर दें कि इसको कोड को एंटर जरूर करें ताकि मुझे भी फायदा हो जाए। तो उसको भी 140 रुपये मिलेंगे और आपको भी 140 रुपये मिलेंगे। तो शेयर करके भी आप ऐसे स्नैक वीडियो से पैसे कमा सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फोन से। स्नैक वीडियो बहुत ही वायरल हो चुका है और स्नैक वीडियो रियल में पैसे दे रहा है दोस्तों। और ये इसका विथड्रॉ भी बहुत आसान है। तो विथड्रॉ भी मैं आपको करके दिखाता हूं। तो विथड्रॉ कैसे होगा दोस्तों, विथड्रॉ ये जो मेरे नीचे विथड्रॉ पे मैं करता हूं क्लिक। जैसे मैंने विथड्रॉ पे क्लिक किया है दोस्तों, तो इवेंट्स में मेरे जो ये पॉइंट्स आप देख सकते हैं 25, 50, 200, 500 और 1200 है। तो ये पाकिस्तान में जितनी भी मेरी अमाउंट हो जाएगी, पाकिस्तान के इजी पैसा और जेज कैश के जरिए आप जो है विथड्रॉ कर सकते हैं। तो विथड्रॉ भी बहुत आसान है, इजी पैसा और जेज कैश के अकाउंट से आप विथड्रॉ कर सकते हैं। तो विथड्रॉ भी लेंगे, पैसे भी लेंगे। बड़ी बड़ी पाकिस्तान की सेलिब्रिटीज ये काम कर रही हैं। तो आप भी करें, आप भी घर बैठे शेयर करके पैसे हासिल कर सकते हैं और वीडियो भी बना के आप पैसे कमा सकते हैं, अर्न कर सकते हैं घर बैठे बिना किसी पैसे इसमें इन्वेस्ट किए। तो बहुत ही लोग इसके ऊपर आ रहे हैं। तो आप भी आए, पैसे कमाए घर बैठे अपने जो है स्मार्टफोन के जरिए। तो अगर आपके पास टच मोबाइल है, स्मार्टफोन है, तो आप भी पैसे कमा सकते हैं स्नैक वीडियो के जरिए। तो कमाए, मैंने भी कुछ कमाए हैं और ये आप देख सकते हैं। और इसमें शेयर करें और बंदों को इनवाइट करें और जो आपका रेफरल कोड है उसको कॉपी करके उस बंदे को भेज दें। और यार मेरा ये रेफरल कोड जरूर लगाएं ताकि मुझे भी फायदा हो जाए और आपको भी। अगर आपका रेफरल कोड वो नहीं लगाएगा तो कंपनी को फायदा हो जाएगा। कंपनी तो वैसे ही दोस्तों उसको कोई परवाह नहीं है। तो मुझे मैं लिंक के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो स्नैक वीडियो की उसमें जो है कॉपी करके मैं रेफरल कोड भी रख रहा हूँ। मेरे रेफरल कोड से ज्वाइन कीजिएगा ताकि मुझे भी फायदा हो जाए और आपको भी फायदा हो जाए। तो स्नैक वीडियो को आज ज्वाइन कर लें, बहुत ही अच्छा स्नैक जो है ऐप है और ये रियल में पैसे दे रहा है। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस यही बताना था। मिलते हैं किसी नेक्स्ट मौजू में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।